नमस्कार बसंत जी। नमस्ते सुधीर भाई। नमस्कार सर सूर्य नारायण जी, तबीयत ठीक है? एकदम बढ़िया। नमस्ते दीपक सिंह जी। भुवल सिंह जी नमस्कार। तबीयत एकदम ठीक है, बस जस्ट अभी खांसी आई है। उम्मीद है अब नहीं आएगी। नमस्कार अशोक जी। कामिनी त्रिपाठी जी को नमस्ते। आवाज का वॉल्यूम बढ़ाना है क्या? नमस्ते चौरसिया जी। आवाज का वॉल्यूम बढ़ाना है क्या? धन्यवाद दीपक जी। शुक्रिया। जी जी जी। जो साथी मुझे सुन रहे हैं और यहाँ पर उपस्थित हैं उन सभी को मेरा नमस्ते। मेरा नाम संध्या नवोदिता है और थोड़ी बहुत कविताएं लिखती हूँ। मैं बहुत आभारी हूँ कि जनवादी लेखक संघ ने, रमाशंकर सिंह जी ने, बसंत त्रिपाठी जी ने आज इस मंच पर कविता पाठ के लिए बुलाया है। और इस समय में तो यही एक माध्यम है जहाँ पर हम लोग मिल सकते हैं। चैतन्य नागर जी को नमस्ते। सतीश नूतन जी नमस्कार। नमस्कार भुवल जी। तो थोड़ी मिली जुली कविताएं सुनाने का मन है। रनंजय जी नमस्ते। मैं बहुत छोटी छोटी 2 कविताओं से शुरू करूंगी। महेंद्र पाल जी को नमस्ते। खुशी हो रही है सबको देखकर। इस बहाने से कम मित्र लोग दिखाई दे रहे हैं। कविताएं सुनना सुनाना कम से कम इस मंच से, इस माध्यम से ये हो पा रहा है कि हम आप सबको सुन पा रहे हैं। मैं अक्सर कवियों को और लेखकों को जो भी लाइव चल रहे हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं उनको सुनूं और वहाँ पर बातचीत हो। तो मैं बहुत छोटी छोटी 2 कविताओं से शुरू कर रही हूँ। ये हो सकता है आपने सुनी हो, मुझे ये पसंद है और मैं फिर से आपको सुनाना चाहती हूँ। फिरोज़ खान जी को नमस्ते। नमस्ते अंकित जी। ये कविता है गलती वहीं हुई थी। तुम्हारे अंधेरे मेरी ताक में हैं, तुम्हारे अंधेरे मेरी ताक में हैं और मेरे हिस्से के उजाले तुम्हारी गिरफ्त में। तुम्हारे अंधेरे मेरी ताक में हैं और मेरे हिस्से के उजाले तुम्हारी गिरफ्त में। हाँ गलती वहीं हुई थी, हाँ गलती वहीं हुई थी जब मैंने कहा तुम मुझको चांद ला के दो। हाँ गलती वहीं हुई थी जब मैंने कहा तुम मुझको चांद ला के दो और मेरे चांद पर मालिकाना तुम्हारा हो गया।
दूसरी कविता है खूबसूरत घरों में। खूबसूरत घर बन जाते हैं खूबसूरत औरतों की कब्रगाह। खूबसूरत घर बन जाते हैं खूबसूरत औरतों की कब्रगाह। खूबसूरत घरों में उड़ेल दी जाती हैं खुशबुएं, हजारों हजार मृत इच्छाओं की बेचैन गंध पर। खूबसूरत घरों में उड़ेल दी जाती हैं खुशबुएं, हजारों हजार मृत इच्छाओं की बेचैन गंध पर। करीने से सजे सामानों में दफन हो जाती हैं इच्छाओं की तितलियां। करीने से सजे सामानों में दफन हो जाती हैं इच्छाओं की तितलियां। सब कुछ चमकता है खूबसूरत घरों में, सब कुछ चमकता है खूबसूरत घरों में, औरतों की आंखों के अलाव से। शुक्रिया। और अब मैं सुनो जोगी श्रृंखला की कुछ कविताएं मैं शुरू करना चाह रही हूँ। जितना आप सुनना चाहेंगे उसके बाद कुछ और सुनाया जाएगा। शुक्रिया अनीता जी, शुक्रिया राम प्यारे सर। शुक्रिया माहे तलत। ये कविता सुनो जोगी इस श्रृंखला से करीब 62 या 65 कविताएं लिखी गई हैं, और लेकिन इन सब का विषय प्रेम होते हुए भी काफ़ी सारी संवेदनाएं, काफ़ी सारे भाव इसमें आए हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आएगा। तो सुनो जोगी, सुनो जोगी, मुझे पता है कि तुम ही हो हर जगह, मुझे पता है कि तुम ही हो हर जगह। हवा के हर कतरे में एक साथ देखे गए उस सुपर मून में। मेरा मफलर तुम्हारे गले की छुअन से नीम बुखार में पड़ा है। मेरा मफलर तुम्हारे गले की छुअन से नीम बुखार में पड़ा है। मेरे बगल की सीट पर तुम्हारी आंखें हंसती हैं। तुम्हारी हंसी की आभा को मैंने ओढ़ लिया है। जोगी, चांद तुम्हारे साथ उतरता है। जोगी, चांद तुम्हारे साथ उतरता है। सूरज तुम्हारे साथ उगता है। नदी तुम्हारी बाहों से बहती है। रास्ते तुमसे गुलजार होते हैं। फूलों में तुम महकते हो। धरती से आसमान तक तुम छाए हो। झील से सागर तक तुम ही हो बूंदों में समाये। मेरी हथेलियों में गिरते हो बर्फ के फाहे बनके। कायनात तुम्हारी है जोगी। और फिर से सुनो जोगी, इस कविता का नाम है एनेस्थीसिया। सुनो जोगी, जब तुम प्रेम तोड़ना धीरे धीरे तोड़ना, भरोसा तोड़ना तो पहले एक छोटा एनेस्थीसिया देना। जब तुम प्रेम तोड़ना धीरे धीरे तोड़ना, भरोसा तोड़ना तो पहले एक छोटा एनेस्थीसिया देना। जोखिम भरे ऑपरेशन में भी मरीज को कहा जाता है चिंता की कोई बात नहीं। जहर भी मीठी खीर में देने का आत्मीय रिवाज है। मर रहे व्यक्ति के मुंह में जल दिया जाता है, ये जानते हुए भी कि जल अब जीवन नहीं दे पाएगा। हम मृत्यु भोज करने और खाने वाली जमात हैं। हम मृत्यु भोज करने और खाने वाली जमात हैं। कठिन और अधूरी चढ़ाइयों में कहते हैं बस जरा और। अपने युद्ध हारे हुए वीरों की शौर्य गाथाएं गाते हैं। वैसे मुझे आज ही पता चला कि दिल टूटने के लिए होता है। भरोसा एक किताबी बात है। धोखे पर टीवी सीरियलों और फिल्मों का एकमात्र कॉपीराइट नहीं है। और इस पूरे वाकये में तुम्हारा नाम महज एक इत्तेफाक है।
फिर से सुनो जोगी, सुनो जोगी, लड़ाइयाँ बहुत क्रूर होती हैं, लड़ाइयाँ बहुत क्रूर होती हैं, और जब प्रेम में युद्ध होता है आत्माएं खींच ली जाती हैं। लड़ाइयाँ बहुत क्रूर होती हैं, और जब प्रेम में युद्ध होता है आत्माएं खींच ली जाती हैं। जब वाक युद्ध जीतते हैं उसी पल मित्रताएं हार जाया करती हैं। जब वाक युद्ध जीतते हैं उसी पल मित्रताएं हार जाया करती हैं। जब प्रेम के लक्षण ढूंढे से न मिलें, व्यभिचार की काली छायाएं डस चुकी होती हैं। छल, छद्म, धोखा और फरेब किसी मोह के शब्द नहीं। छल, छद्म, धोखा और फरेब किसी मोह के शब्द नहीं। ये युद्ध की रणनीतियां हैं, बार बार तोड़ना और हमेशा तोड़ते ही जाना। अंततः फूलों का हमारी जिंदगी से विलुप्त हो जाना है। सभी कहानियां अंत तक नहीं पहुंचती, सभी कहानियां अंत तक नहीं पहुंचती। कुछ उसके जरा सा पहले ही हमेशा के लिए अधूरी अनकही छूटती हैं। सुनो जोगी, सुनो जोगी, रात के अंतिम पहर भी कुछ पंछी चहचहाते हैं। चोंच भर शांति की खोज में नींद गंवाए जाते हैं। चोंच भर शांति की खोज में नींद गंवाए जाते हैं। जी सर, इलियट ने कहा था लाइक अ पेशेंट एथराइज्ड ऑन द टेबल। कविता का शीर्षक है रागों में मालकौंस। कि सुनो जोगी, सुनो जोगी, जब कुछ नहीं होता तब तुम होते हो। जब कुछ नहीं होता तब तुम होते हो। जब सब कुछ होता है तब भी तुम ही होते हो। जब कुछ नहीं होता तब तुम होते हो। जब सब कुछ होता है तब भी तुम ही होते हो। तुम रागों में मालकौंस होते हो। तुम रागों में मालकौंस होते हो। देवों में शिव, ग्रहों में पृथ्वी और असीम में अंतरिक्ष। मृत्यु तुम हो जोगी, मृत्यु तुम हो जोगी, जीवन तुम, प्रेम और अप्रेम तुम। तुम शून्य होते हो, तुम शून्य होते हो, तुम ही होते हो सृष्टि। तुम होते हो अस्तित्व और तुम ही होते हो विस्तार। इंद्रियों में दृष्टि हो तुम, इंद्रियों में दृष्टि हो तुम। प्रेम में मृत्यु, जीवन में होना हो तुम। और फिलहाल मैं मृत्यु के गहन आलिंगन में जीवन के पूरे उत्ताप से भरी तुम्हारी निशब्द निसंग घाटी में गहरे उतर रही हूँ। और ये कविता है जिंदगी का प्याला। कि सुनो जोगी, जोगी हर कविता में आएगा क्योंकि ये जोगी श्रृंखला की कविताएं हैं। हाँ, विषय थोड़ा सा दाएं बाएं होंगे। कि सुनो जोगी, जिंदगी का प्याला बहुत छोटा है। जिंदगी का प्याला बहुत छोटा है और प्यास बहुत बड़ी। तुम्हें जी भर उड़ेलती हूँ नन्हे प्याले में। तुम्हें जी भर उड़ेलती हूँ नन्हे प्याले में। तुम छलक छलक जाते हो। प्याले से बाहर बहते हो बहुत सारा। प्याले से बाहर बहते हो बहुत सारा। मैं अपना प्याला धरती जितना बड़ा करना चाहती हूँ। मैं अपना प्याला धरती जितना बड़ा करना चाहती हूँ। तुम सात समंदर बन जाते हो। मैं अंतरिक्ष हो जाती हूँ। तुम असीम ब्रह्मांड में बदल जाते हो। मैं अपना प्याला धरती जितना बड़ा करना चाहती हूँ। तुम सात समंदर बन जाते हो। मैं अंतरिक्ष हो जाती हूँ। तुम असीम ब्रह्मांड हो जाते हो।
सुनो जोगी, नन्ही बूंदों के नाजुक तीर लिए बाहर रुंझुन सा तुम बरसते हो। नन्ही बूंदों के नाजुक तीर लिए बाहर रुंझुन सा तुम बरसते हो। सब सोचते हैं बारिश हो रही है, सब सोचते हैं बारिश हो रही है। मैं पेड़ होती हूँ, तुम फुहार हो जाते हो। मैं पेड़ होती हूँ, तुम फुहार हो जाते हो। मैं होती हूँ गरजता बादल, तुम मूसलाधार हो जाते हो। सुनो जोगी, सुनो जोगी, मैं झील हो जाती हूँ, मैं झील हो जाती हूँ, तुम झरना हो जाओ। मैं नींद हो जाती हूँ, तुम स्वप्न हो जाओ। मैं जाग जाती हूँ जोगी, तुम अंतिम स्वप्न हो जाओ। धन्यवाद मित्रों। और ये कविता है मुझे अपना पता दे दो। कि सुनो जोगी, सुनो जोगी, मैं एक ऐसी भाषा ईजाद करना चाहती हूँ जो तुम्हारे हृदय तक पहुँचे। मैं एक ऐसी भाषा ईजाद करना चाहती हूँ जो तुम्हारे हृदय तक पहुँचे। मेरे आंसुओं में हो इतना खारापन कि तुम्हें जिंदगी का नमक दे सके। मेरे आंसुओं में हो इतना खारापन कि तुम्हें जिंदगी का नमक दे सके। मेरी मुस्कान में दहके सितारे, जिनकी रोशनी एक सड़क बनाए जो सीधा तुम तक आती हो। सुनो जोगी, सुनो जोगी, दुनिया एक विराट भूल भुलैया है। दुनिया एक विराट भूल भुलैया है जिसे हमारे लहू की अनगिनत नलियां जोड़ती हैं। मैं इन्हीं में डूबती उतराती हूँ, मैं इन्हीं में डूबती उतराती हूँ। तुमसे मिलना खुद से मिलना है जोगी, तुमसे मिलना खुद से मिलना है जोगी। मैं अपने ही वियोग में बहती हूँ, अपनी ही छाँव में नरम होती, अपनी ही धूप में जलती हूँ। अपनी ही छाँव में नरम होती, अपनी ही धूप में जलती हूँ। सुनो जोगी, मुझे अपना पता दे दो। सुनो जोगी, मुझे मेरा पता दे दो। नमस्कार भौमिक दादा। और ये कविता है, तुम्हारी उंगलियों से रस बरसता है। कि सुनो जोगी, सुनो जोगी, तुम्हारी उंगलियों से रस बरसता है कि जैसे 14वीं के चांद से अमृत बरसता है। तुम्हारी उंगलियों से रस बरसता है कि जैसे 14वीं के चांद से अमृत बरसता है। तुम्हारी नज़र जादू है, तुम्हारी नज़र जादू है। तुम्हारे देखने भर से टहक कर फूल खिलते हैं, बवंडर धूल के भी रेशमी किरणों में ढलते हैं। अमलतासों का खिलना, महकना, छाना, खुमार होना, दहकना गुलमोहर का लाल हो जाना, पिघलना आग का तपते पलाशों में तुम्हारी सांस है जोगी। अमलतासों का खिलना, महकना, छाना, खुमार होना, दहकना गुलमोहर का लाल हो जाना, पिघलना आग का तपते पलाशों में तुम्हारी सांस है जोगी। नदी की धड़कनों का बेतहाशा तेज हो जाना कि तट पे तुम खड़े हो, कि तट पे तुम खड़े हो। तुम्हें छूती हवा का वेग हो जाना, तुम्हें छूती हवा का वेग हो जाना। सुनो जोगी, सुनो जोगी, कहीं एक दिशा बहती है, कहीं एक दिशा बहती है। बहुत मुमकिन है वो पूरब ही होगी, बहुत मुमकिन है वो पूरब ही होगी। जहाँ हर वक्त मौसम भोर का रहता, जहाँ हर वक्त पूनम चांद रहता, जहाँ हर वक्त मौसम भोर का रहता, जहाँ हर वक्त पूनम चांद रहता। कहीं कंधे से एक रेखा गुजरती है,
कहीं कंधे से एक रेखा गुजरती है, या शायद पीठ के वर्तुल में रहती हो कहीं मेरिडियन लाइन, या शायद पीठ के वर्तुल में रहती हो कहीं मेरिडियन लाइन। तुम्हारे दाब से धरती भी हंसती है, सिहरती है। तुम्हारे दाब से धरती भी हंसती है, सिहरती है। सितारे देखने तुमको धरा के पास आ जाते, सितारे देखने तुमको धरा के पास आ जाते। जहां तुम बैठ जाते हो वहीं सब बैठ जाते हैं। नमस्कार संतोष एलेक्स जी। चैतन्य जी, अच्छा लग रहा है कि आप सुन रहे हैं और प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। शुक्रिया सुशील मानव जी। ये कविता है, जोगी तुमको खोज रही हूँ। जोगी तुमको खोज रही हूँ, जोगी तुमको खोज रही हूँ। सर्द सुबह में, नम आँखों में, उगते सूरज चांद रात में, सप्त पर्ण की खोई गंध में, सांस बंध में, बेचैनी में, आवाजों में, वीराने में, सबसे सुंदर अफसाने में। जोगी तुमको खोज रही हूँ, सर्द सुबह में, नम आँखों में, उगते सूरज चांद रात में, सप्त पर्ण की खोई गंध में, सांस बंध में, बेचैनी में, आवाजों में, वीराने में, सबसे सुंदर अफसाने में। सड़क गली में, रात घनी में, चौराहे पर हर आहट में, नीलकंठ के नीलेपन में, तेज कदम में, धीमेपन में, उल्टे चलते सीधे बढ़ते, राग में, सुर में, गीत की धुन में, दिन के पहर में, सांझ नगर में, याद की हर एक तेज लहर में। सड़क गली में, रात घनी में, चौराहे पर हर आहट में, नीलकंठ के नीलेपन में, तेज कदम में, धीमेपन में, उल्टे चलते सीधे बढ़ते, राग में, सुर में, गीत की धुन में, दिन के पहर में, सांझ नगर में, याद की हर एक तेज लहर में। जोगी ये मन भूत बसेरा, जोगी ये मन भूत बसेरा, उल्टी गली में चक्कर काटे। जोगी ये मन भूत बसेरा, अंधी गली में चक्कर काटे, बार बार बस उसे पुकारे जिसने मन को छील दिया है। बार बार बस उसे पुकारे जिसने मन को छील दिया है। खुशी का जुगनू विदा हुआ है, छोड़ के काला घना अंधेरा। जोगी रात नहीं बीतेगी, जोगी रात नहीं बीतेगी, उजला सूरज चला गया है। नींद का पंछी दर्द के घर में तड़प रहा है। नमस्कार राही जी, नमस्कार हृदय जी। और ये कविता है, इसमें मैंने नागों के बहुत सारे मिथकों का इस्तेमाल किया है। आप सभी सुधी श्रोता हैं, सबने वो मिथक पढ़ रखे हैं, जो परीक्षित की कहानी है, जो वासुकी की कहानी है, जो आस्तिक की कहानी है, जो उस मोहिनी की कहानी है जो जब अमृत मंथन हुआ था तो अमृत का कलश लेकर के मोहिनी आई थी, और मोहिनी ने अपना इतना सुंदर, इतना रूपवती मोहिनी थी कि सबका ध्यान उनके रूप पर चला गया, और अपने रूप से छल कर उन्होंने राहु और केतु के अमृत पीने पर उन्होंने कोशिश की कि देवताओं को ही अमृत मिले, राक्षसों को अमृत ना मिले। तो रूप ने ये किया, और जो देवता सबसे ज़्यादा गुणी थे उन्होंने राहु केतु की तरफ इशारा किया और उनकी गर्दन काट दी। तो ये रूप और गुण का सम्मिलन था। इन्हीं सबको लेकर कुछ बुना है। नाम है वो कौन चंदन वृक्ष है। कि सुनो जोगी, सुनो जोगी, वो कौन चंदन वृक्ष है जिसके गिर्द मैं लिपटी हूं नाग सी, कि विष मेरा शांत ही नहीं होता। सुनो जोगी, वो कौन चंदन वृक्ष है जिसके गिर्द मैं लिपटी हूं नाग सी, कि विष
मेरा शांत ही नहीं होता, दाह होता ही रहता है निरंतर, दाह होता ही रहता है निरंतर। मैं वासुकी की वंशज, मैं वासुकी की वंशज, क्या मथती हूँ अनंत जन्मों तक कि रत्नों से भरा समंदर भी जहर उड़ेल देता है मेरे मुंह पर। मैं वासुकी की वंशज, क्या मथती हूँ अनंत जन्मों तक कि रत्नों से भरा समंदर भी जहर उड़ेल देता है मेरे मुंह पर। कोई शिव नहीं अवतरित होते, कोई शिव नहीं अवतरित होते, नहीं आते कैलाशपति गले का हार बनाने कि वे भी बस देवताओं के ही देवता हैं, कि वे भी बस देवताओं के ही देवता हैं। क्या है कि मैं तक्षक सी छुप के खोजती हूँ स्वर्ग का द्वार। क्या है कि मैं तक्षक सी छुप के खोजती हूँ स्वर्ग का द्वार। मैं नीली होती जाती हूँ, मैं नीली होती जाती हूँ, ये अग्नि तीव्र है सब भस्म करने वाली। कोई आस्तिक नहीं आते मुझे बचाने, कोई आस्तिक नहीं आते मुझे बचाने। ये कैसी व्याकुल प्यास है अमृत की, ये कैसी व्याकुल प्यास है अमृत की कि राहु की तरह बेचैन हो बैठ जाती हूँ संभ्रांत जनों की पांत में। ये कैसी व्याकुल प्यास है अमृत की कि राहु की तरह बेचैन हो बैठ जाती हूँ संभ्रांत जनों की पांत में। और कीमत सर देकर चुकाती हूँ, और कीमत सर देकर चुकाती हूँ। रूप और गुण छलते हैं, रूप और गुण दोनों ही छलते हैं, फिर भी वे कहे जाते हैं देव, फिर भी वे होते हैं देव। मैं अवगुणी अपने ही विष में बुझी जाती हूँ। एक अलग कविता है कि सालों चलकर जहां पहुंचे हैं। कविता का शीर्षक है खेल। सालों चलकर जहां पहुंचे हैं वहां से आगे अब रास्ता बंद है, और यहां से बंद रास्तों की एक श्रृंखला शुरू होती है। ये चूहे की दौड़ है रोटी तक, रोटी दिखती है, रोटी महकती है, पर कोई रास्ता ढूंढे नहीं मिलता। ये चूहे की दौड़ है रोटी तक, रोटी दिखती है, रोटी महकती है, पर कोई रास्ता ढूंढे नहीं मिलता। कहते हैं एक रास्ता तो है, कहते हैं एक रास्ता तो है। अगर थकने से पहले चूहा जीवित रह गया तो रोटी तक जरूर पहुंच ही जाएगा। चूहा तड़पता है, रोटी उसके लिए जीवन का सवाल है। खेल बनाने वाला हंसता है, उसके लिए ये महज एक मनोरंजन है। अगला खेल वो फिर बना रहा है, अगला खेल वो फिर बना रहा है। बिल्ली को चूहे तक पहुंचाओ। नमस्कार सिद्धेश्वर सिंह सर जी, कोई बात नहीं, आप आए हैं, अच्छा लगा। मैं समय देख रही हूं बीच में। और ये कविता है लौट आओ नदी, जोगी श्रृंखला की कविताओं से अलग ये कविता है। जो भी कुछ अच्छा है उसको पकड़ने की इच्छा। कविता का शीर्षक है लौट आओ नदी। लौट आओ नदी, लौटो हमारे जंगल, लौट आओ वनस्पतियों, लौट आओ गायब हुए वन्य जीवों, लौटो पानी, लौट आओ शस्य श्यामला धरा, लौट आओ बच्चों, लौटो ओ भी हंसते समय,
लौटो मुस्कानों, लौट आओ लंबी यात्राओं, लौट आओ मनोहारों, लौटो हंसी में छलके आंसुओं। नमस्कार शरद चंद्र सर। कि लौट आओ बच्चों, लौटो ओ भी हंसते समय, लौटो मुस्कानों, लौट आओ लंबी यात्राओं, लौट आओ मनोहारों, लौटो हंसी में छलके आंसुओं। कि अब मैं किस भाषा में मंतर पढ़ूं, कि अब मैं किस भाषा में मंतर पढ़ूं, कौन सा तंत्र करूं, लौटने की क्रिया को कैसे उचारूं कि सब लौट आए, लौटने की क्रिया को कैसे उचारूं कि सब लौट आए, जहां है वहां से लौट आए, जाता हो तो उसका मन बदले और वो लौट आए, जाता हो तो उसका मन बदले और वो लौट आए। ताल जो हो चुका है ओझल हमारी आंखों से सुने और बस वापस दौड़ता चला आए। नदी जो गुम हुई है वो सुने कि लौटो और हरहराती वापस लौट पड़े। बच्चे जो चले गए रुदन क्रंदन छोड़कर लौट आए, जैसे बस छुपम छुपाई से अवतरित हो लौट आते हैं बालक। वनस्पतियां लौटें और उनकी गंध सारी धरती पर बादल बन के छा जाए। लौटें पशु दहाड़ते चिंघाड़ते वज्रनाद करते कि जंगल उन्हीं से फलता है। लौटें पशु दहाड़ते चिंघाड़ते वज्रनाद करते कि जंगल उन्हीं से फलता है। लौटो शस्य श्यामला धरती कि माँ तुम्हें ऐसे देख रुलाई फूटती है। लौटो माँ, लौटो माँ कि जीवन का संगीत खत्म हुआ है। लौटो कि सारे रस चले गए तुम्हारे साथ, सारे स्वाद, सारी स्मृतियाँ, सारी खुशबुएं, सारी मुस्कानें। लौटो माँ कि जीवन का संगीत खत्म हुआ है। लौटो कि सारे रस चले गए तुम्हारे साथ, सारे स्वाद, सारी स्मृतियाँ, सारी खुशबुएं, सारी मुस्कानें। लौटो माँ कि अंतहीन दर्द बचा है बस। लौटो माँ कि अंतहीन दर्द बचा है बस। लौटो माँ कि किस महामृत्युंजय को पुकारूं। लौटो मृत्यु की गोद से, लौटो सात आसमानों के पार से। लौटो अपनी पूरी काया में कि हम तुम्हें छू सकें। लौटो अपनी पूरी काया में कि हम तुम्हें छू सकें और पहली बार तुम्हारे साथ भोर का सूरज देख सकें। लौटो माँ कि हम मृत्यु के अनुदार देवता से तुम्हें मांगते हैं और कहते हैं अभी नहीं, और कहते हैं अभी नहीं। मैं जीवन की सबसे बड़ी भाषा में पुकारती हूँ, मैं जीवन की सबसे बड़ी भाषा में पुकारती हूँ, लौट आओ। मैं हृदय की पूरी वेदना और कामना से पुकारती हूँ, लौटो। मैं आंसुओं की पनीली लकीरें भेजती हूँ, वे तुम्हें वापसी का रास्ता सुझाएं। मैं आंसुओं की पनीली लकीरें भेजती हूँ, वे तुम्हें वापसी का रास्ता सुझाएं। मैं ध्वनि में कहती हूँ लौटो, मैं ध्वनि में कहती हूँ लौटो। मैं नाद में कहती हूँ लौटो, मैं मौन में कहती हूँ लौटो। लौट आओ जिंदगी, लौट आओ सांसों, लौट आओ प्रेम। लौटो कि हम और तुम ही हैं अपरिमित, शाश्वत, सर्वदा। और शायद मैं 5-7 मिनट और सुना सकती हूँ। मैं तुमसे रिश्ते तोड़ती हूँ, यही सही समय है, यही सही समय है। और पृथ्वी, मैं तुमसे अपने सारे रिश्ते तोड़ती हूँ। यही सही समय है और पृथ्वी,
मैं तुमसे अपने सारे रिश्ते तोड़ती हूँ। मैं हवाओं से कहती हूँ अलविदा और तुम्हारी मिट्टी से। मैं हवाओं से कहती हूँ अलविदा और तुम्हारी मिट्टी से, झरती पानी की बूंदों, आग और झंझाओं से। मैं रिश्ते तोड़ती हूँ तुमसे, मैं रिश्ते तोड़ती हूँ तुमसे कि मैं तोड़ती हूँ खुद को। खुद से निकालती हूँ जल, मिट्टी, अग्नि, आकाश और हवा को। मैं रिश्ते तोड़ती हूँ तुमसे कि मैं तोड़ती हूँ खुद को। खुद से निकालती हूँ जल, मिट्टी, अग्नि, आकाश और हवा को। सारी शांति निकाल के फेंकती हूँ, सारी बेचैनी नोच देती हूँ, सारे सुखों को पाताल कुएं में फेंक देती हूँ। और इस तरह पृथ्वी, मैं तुमसे सारे रिश्ते तोड़ती हूँ। ये कविता है जब कोई स्त्री गुजरती है। थैंक यू शिवानी, वेलकम। रूपम जी थैंक यू। जब कोई स्त्री गुजरती है, उस पल जब कोई स्त्री गुजरती है तुम्हारे ठीक सामने से, क्या पढ़ पाते हो कि वो जिंदगी के अंतिम छोर से गुजरी है? सीता ही नहीं थी अंतिम शिकार प्रेम का, सुना उसके बाद कोई मीरा भी। कुछ लहू के घूंट पीती रही, कुछ ने पिया विष का प्याला। कुछ गईं पाताल, कुछ चढ़ गईं सीधे स्वर्ग को उर्वशी की तरह। कुछ लहू के घूंट पीती रही, कुछ ने पिया विष का प्याला। कुछ गईं पाताल, कुछ चढ़ गईं सीधे स्वर्ग को उर्वशी की तरह। उस पल जब कोई स्त्री गुजरती है बिल्कुल शांत, गहमा गहमी में विचरती अपने ही भीतर, कौन समझ ही पाता है। गहमा गहमी में विचरती अपने ही भीतर, गहरी सांसें लेती ऐसे जैसे हवा हो ही न बिल्कुल। कौन समझ ही पाता है कि प्रेम की अंतिम परिणति बस अब आ ही चुकी है। गहरी स्त्री सलीके से छोड़ती है पृथ्वी, गहरी स्त्री सलीके से छोड़ती है पृथ्वी, जैसे वो माँ का गर्भ छोड़ती है। जैसे वो माँ का गर्भ छोड़ती है, पृथ्वी ही कराहती है इस बार। स्त्री सौंप देती है अपना हृदय और आंखें अपनी माँ को, अपनी बेटी को, और जिंदगी के चाक से एक मूरत उतर जाती है। धन्यवाद आशीष जी, धन्यवाद दीपेन सिवाज सर। और मैं एक आखिरी कविता सुना रही हूँ। ये कविता है गणेश कथा। गणेश कथा। एक दुख, दो दुख, चार दुख, आठ दुख, इस तरह मैं दुखों का पहाड़ा पढ़ती हूँ और रोज एक पहाड़ चढ़ती हूँ। एक दुख, दो दुख, चार दुख, आठ दुख, इस तरह मैं दुखों का पहाड़ा पढ़ती हूँ और रोज एक पहाड़ चढ़ती हूँ। 2 बार मुख कैंसर के शिकार हुए गणेश, जो दूसरा ऑपरेशन कराने गए अकेले ही टाटा हॉस्पिटल मुंबई, महज 36 बरस के गणेश। अकेले, इतना अकेले गए गणेश कि कोई ये तक कहने वाला ना था उनके साथ कि छोटा ही ऑपरेशन है गणेश, कि छोटा ही ऑपरेशन है गणेश, धीरज रखो सब ठीक हो जाएगा। अकेले, इतना अकेले गए गणेश कि कोई ये तक कहने वाला ना था उनके साथ कि छोटा ही ऑपरेशन है गणेश, धीरज रखो सब ठीक हो जाएगा। कैंसर के पहले ऑपरेशन में ही आधी कटी जुबान,
पहले से ही अधूरे रहे शब्द मुख के दूसरे ऑपरेशन में आधे भी बाकी ना रहे। लौटे गणेश दूसरा ऑपरेशन करा के, लौटे गणेश दूसरा ऑपरेशन करा के, या कहें कि लौटना चाहा गणेश ने बड़ी व्याकुलता से, प्यारी पत्नी और लाडले 4 बच्चों के साथ, प्यारी पत्नी और लाडले 4 बच्चों के पास। वो चाहते थे जीना, जाना नहीं चाहते थे बिल्कुल। गणेश मामूली इच्छाओं वाले मामूली आदमी, न रुपया जमा किया, न सोना, न खेती बढ़ाई, न नौकरी देखी, भाइयों की नजर में बेकाम के गणेश सुना है होल टाइमर थे, सुना है होल टाइमर थे। तो ऑपरेशन करा के चल पड़े गणेश, तो ऑपरेशन करा के चल पड़े गणेश। पता नहीं कब की समेटी हिम्मत चुक गई, आधे रास्ते पहुंची गाड़ी, मुंबई से इलाहाबाद नहीं, बीच में ही डेड बॉडी बन गए गणेश। आधे रास्ते पहुंची गाड़ी, मुंबई से इलाहाबाद नहीं, बीच में ही डेड बॉडी बन गए गणेश। यात्रियों को बदबू भरे गणेश इंसान नहीं लगे, सो जिद करके उतार दिए गए गणेश अपनी मृत देह के साथ बीच राह में किसी जंक्शन पर। सो जिद करके उतार दिए गए गणेश अपनी मृत देह के साथ बीच राह में किसी जंक्शन पर। अब दुखों का पहाड़ा तो ऐसे ही बढ़ता है, अब दुखों का पहाड़ा तो ऐसे ही बढ़ता है। भरी दोपहर का सूरज ऐसे ही चढ़ता है। इधर गणेश सिधारे, उधर इलाहाबाद में इंतजार करते उनके बूढ़े पिता भी चल बसे थोड़ी देर बाद। तो चले मित्र केशव इलाहाबाद से गणेश की मृतदेह लाने, तो चले मित्र केशव इलाहाबाद से गणेश की मृतदेह लाने कि कम से कम अंतिम संस्कार तो हो नसीब। बेच के अपना फोन इंतजाम किया, लकड़ी का ताबूत बनाया बढ़ई ने ज्यादा रुपया लेकर, काहे से कि वो शादी के मंडप बनाने वाला बढ़ई था। कटे फटे बदबू मारते गणेश को बर्फ की सिल्लियों बीच सहेज लाए केशव, कटे फटे बदबू मारते गणेश को बर्फ की सिल्लियों बीच सहेज लाए केशव, और लिटा दिया उनके पिता की मृतदेह के बगल। गणेश के नन्हे पुत्र ने उस रात 2 पिताओं को अग्नि दी। गणेश के नन्हे पुत्र ने उस रात 2 पिताओं को अग्नि दी। केशव एक स्नेह है, खूंटी है, केशव एक स्नेह है, खूंटी है, जहां गणेश का बेसहारा परिवार अपनी जरूरतों को टांगता है। सोचते हैं और गहरी सांस लेते हैं केशव, शायद मैं अपने मित्र गणेश से बरसों बाद अचानक उसकी मृत्यु के 6 माह पहले इसीलिए मिला था। दोहराते हैं केशव, भीगती है सुनने वाली हर शय, अंधेरा भीगता है, लंबी होती परछाइयां भीगती हैं, रास्ते भीगते हैं, पेड़, चांद, सरोवर सब भीगते हैं। दोहराते हैं केशव, भीगती है सुनने वाली हर शय, अंधेरा भीगता है, लंबी होती परछाइयां भीगती हैं, रास्ते भीगते हैं, पेड़, चांद, सरोवर सब भीगते हैं। ये सिर्फ दुखों का पहाड़ा है गणेश का, ये सिर्फ दुखों का पहाड़ा है गणेश का, जिसे अब उसकी पत्नी अपने 4 बच्चों के साथ पढ़ती है। ये सिर्फ दुखों का पहाड़ा है गणेश का, जिसे अब उसकी पत्नी अपने 4 बच्चों के साथ पढ़ती है। दुखों का पहाड़ रोज चढ़ती है। और मैं सोचती हूँ ये कठिन पहाड़े किसी के जीवन में ना आए कभी, ये कठिन पहाड़े किसी के जीवन में ना आए कभी। सबको केशव नहीं मिलते, दुखों के पहाड़ अकेले नहीं चढ़े जाते, अकेले तो सुंदर पार्क भी नहीं घूमे जाते। दुखों के पहाड़ अकेले नहीं चढ़े जाते, अकेले तो सुंदर पहाड़ भी नहीं घूमे जाते। अकेले होना ही इस पहाड़ को कई गुना ऊंचा बनाता है, अकेले होना ही इस पहाड़ को कई गुना ऊंचा बनाता है। मैं सोचती हूँ और बोलती हूँ गणेश की अभागी पत्नी से, तुम्हारे साथ मेरा होना क्या इसे कुछ सहज बनाता है? आप सभी साथी इन कविताओं में मेरे साथ रहे, कविताएं सुनी, कविताओं पर प्रतिक्रिया आई। मुझे
संतोष हुआ कि कविताएं आप तक पहुंची, आपसे संवाद हुआ और यहाँ पर कविता पाठ के लिए आमंत्रित करने के लिए मैं एक बार फिर से रमाशंकर सिंह जी का, बसंत त्रिपाठी जी का, जनवादी लेखक संघ इलाहाबाद का, आपकी पूरी टीम का हृदय से आभार व्यक्त करती हूँ। और सबसे ज़्यादा आभार व्यक्त करती हूँ मैं अपने श्रोताओं का, जो लगातार मेरे साथ इस संवाद में रहे, क्योंकि मुझे लगता है कि कविता जब हम लिखते हैं लेकिन वो पूरी तब होती है जब वो आप तक पहुंचती है और तब उसकी कई परतें खुलती हैं। तो उन परतों में मेरे साथ जुड़ने के लिए, मेरे साथ होने के लिए, इन कविताओं के साथ होने के लिए, इनका हिस्सा बनने के लिए मैं आप सभी का दिल से बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। आपका दिन जो अब शाम में बदल चुका है, मैं आपसे कहूँगी शुभ संध्या, नमस्कार। उफ़।